आइए भी फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के हम लोग कुछ दिन पहले यहाँ पे चेक करके गए थे, तो प्रॉब्लम इसमें था यहाँ पे साउंड का प्रॉब्लम। मात्र इसका अभी 3 महीना हुआ है, 3 महीने बाद इसमें नहीं यहाँ आया पे है। साउंड का प्रॉब्लम आ गया। हम लोगों ने हल्का यहाँ ऊपर बोला है कोई तो दिक्कत ये नहीं है, साउंड का हल्का ऊपर प्रॉब्लम हल्का लॉक ना फल्का आया। आते रहता है, बाकी इसका सॉकर चेंज ऐसे होगा, आप इसको पुश 100% करो। हो जाएगा। हम लोगों ने अभी इसका दे सकते हैं यहाँ पे नया वाला सॉकर अभी चेंज कर दिए। सॉकर चेंज करने के बाद लॉक अच्छे से फंसा देंगे, क्योंकि अगर लॉक अच्छे से नहीं फंसेगा तो ये फिर से वाइब्रेट करके गिर जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं बाकी इसका फ्रंट ठीक वाला है, यहाँ आ पे गया। पूरा यहाँ पे देख सकते हैं, पत्थर भी यहाँ पे खोलना पड़ता है। यहाँ पे नया वाला सॉकर इसका यहाँ पे देख सकते हैं, तो हम लोग लगा देते हैं।